आज लंच में क्या बनाई हूँ? आज लंच में देखो, ये पहले तो पापड़ मैंने सेक लिया और ये देखो है मूंग की दाल। हाँ, गर्मा गर्म मूंग की दाल। और यहाँ है चना आलू की सब्जी। ये है नेनुआ और बड़ी का सब्जी, पनीर का जो है ना भुंजिया। यहाँ दाल दे रहे हैं तुमको और चावल। तो दाल तुमको यहाँ दे रहे हैं, मूंग की दाल और चने आलू की सब्जी और ये सलाद, टमाटर और मूली का। टमाटर अभी महंगा भी है। और ये पापड़, लिज्जत पापड़ और चावल और आम। तो आज तुम्हारी लंच की थाली में